अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए मछली के सालन की रेसिपी लाई हूँ। ये बहुत ऑथेंटिक रेसिपी है और ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। मेरी अम्मी बहुत अच्छी फ़िश बनाती थी, बहुत अच्छा सालन होता था। पूरे ख़ानदान में मेरी अम्मी के हाथ का मछली का सालन मशहूर है। तो चलिए आज मैं इसके साथ आपके साथ ये रेसिपी शेयर करती हूँ। इसके लिए मैंने ये 1 kg फ़िश ली है। ये मैंने सुरमई ली है। आपको जो भी पसंद हो, रोहू, धोतर या इसके अलावा जो भी वो ले लीजिए आप। और 3 बड़ी प्याज़ें मैंने ली हैं। इनका मैंने प्याज काट के और बस इसका सिंपल पेस्ट बना लीजिए, ब्लेंड कर लीजिए। इतनी बड़ी प्याज़ें ली हैं मैंने, बड़ी प्याज 3। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून फुल भर के गरम मसाला। गरम मसाला ये वही है जो मैं आपको सिखा चुकी हूँ, इसका लिंक दे दूँगी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में। और 1 टेबलस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून नमक, 250 ग्राम दही। और दही मैं थोड़ा सा डालते वक्त रोक लूँगी, अगर ये कम होगा, मुझे ज़्यादा लगेगा तो रोक लूँगी। और खट्टा दही हो तो ज़्यादा नहीं डालना चाहिए। और 2 चुटकी कलौंजी। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो दही फेंट के रखा है मछली पे, 2 सिर्फ 3 टेबलस्पून ये दही डालिए। और ये गरम मसाला, डाल के अब मैं इस पर अच्छी तरह से मल के दोनों साइडों से, और मैं थोड़ी देर के लिए, जितनी देर में सालन मसाला तैयार होगा इतनी देर बस मैं इसको रख दूंगी। 1 कप ऑयल को गरम करने के लिए रख दिया है मैंने। और ये मेथी के दाने हैं जो अचार में डालते हैं, वही मेथी दाना है ये। इसको मैंने डाल दिया, 1/2 टीस्पून है। अभी ये थोड़ा सा गरम हो जाएगा, ये इसकी ऑयल में खुशबू आ जाएगी तो इसको मैं निकाल दूंगी, डिस्कार्ड कर दूंगी। और अगर 1-2 दाने रह भी जाएं तो कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादातर मैं इसको निकाल दूंगी। इसका टेस्ट कड़वा होता है, इसलिए मैं इसे निकाल दूंगी, सिर्फ इसकी खुशबू आ जाएगी। और अब मैं इसमें ये प्याज का पेस्ट डाल रही हूँ, लहसुन अदरक का पेस्ट, मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया। अब इसको मैं भून के जब ऑयल इसका अलग होने लगेगा तो फिर मैं इसमें फिश रखूँगी। मसाला भुन रहा है और अब मैं इसमें दही डाल रही हूँ। दही को मैं थोड़ा सा रोक लूँगी और फिर चख के पूरा डाल दूँगी, अगर ज़्यादा खट्टा नहीं लगेगा तो। और अगर खट्टा होगा तो बस ये मैंने थोड़ा सा रोक लिया है। और थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसे अभी मसाले को, और ये सालन का मसाला भून चुका है मछली का, और ये तकरीबन 20 मिनट तक मैंने लगातार भुना है। और ये देखिए अब ये इस तरह से देखिए भुन चुका है, ऑयल बिल्कुल अलग हो चुका है मसाले से, बबल्स आ रहे हैं। और अब मैं इसमें ये मछली के पीस जो मैंने दही और गरम मसाला लगा के रखे ये मैं डाल रही हूँ। इस तरह से रखें, बिस्मिल्लाह। ये बर्तन फिश का पकाने के लिए थोड़ा बड़ा लीजिए, ताकि ये एक दूसरे के ऊपर पीस नहीं आए। और ये इस तरह से आराम से सारे, अभी थोड़ी देर में थोड़ी शेयरिंग होगी तो मैं छुरी से खिसका के इसके और जगह बना के बाकी के पीस भी रख दूँगी। 5 मिनट के बाद इन सारे पीसों को इस तरह से बहुत ही एहतियात के साथ, ये वाला स्पून लिया है मैंने, इस तरह से इनको पलट दूँगी। इसी तरह से मैं ये सारे पीस पलट दूँगी। इस तरह से सारे पीसों को मैंने पलट दिया है बहुत एहतियात के साथ। 5 मिनट बाद, 5 मिनट से ज़्यादा नहीं, इसलिए कि बहुत सॉफ्ट होती है, बहुत जल्दी गल जाती है इसकी, और फिर ही टूटने लगेंगे पीस। 5 मिनट बाद बस इसको पलट दीजिए। और ये कलौंजी, 2 चुटकी कलौंजी है, ये ज़रूर डालिए। ये इस पर मैं डाल रही हूँ, ये इस तरह डाल के। और अब मैं इसको 2-3 मिनट के लिए फिर दम पे रख के, और फिर मैं इसमें जितनी ग्रेवी करनी होगी इस तरह से 5 मिनट बाद इन्हें अलग पलट करने के बाद इस
इस तरह से। और अब मुझे अगर इसे हिलाने होंगे, पीसों को इनको हिलाना होगा, तो इस तरह से, ये इस तरह से ये तरीका है। इसमें अब मैं चमचा नहीं चलाऊँगी, बस इसको इस तरह से हिलाए। अब मैं थोड़ी देर और, अब ये फ़िश का सालन हमारा भुन चुका है। और अब इसमें जितना हमें सालन रखना है, शोरबा रखना है, ये मर्ज़ी है आपकी। अब ये देखिए मैं कितना डाल रही हूँ। अब मैं इसको थोड़ा सा हिला के देखूँगी, इस तरह से। इसमें चमचा नहीं चलाएं, इस तरह से देखें इसे। बस ये मेरे ख्याल से काफ़ी है। और अब मैं इसे सिर्फ 1 मिनट के लिए ढक के, और अब मैं इसे सर्विंग बोल में निकाल लूँगी। तो ये देखिए हमारा मछली का सालन तैयार है। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मेरे यूट्यूब चैनल किचन विद हुमैरा को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगली रेसिपी तक अल्लाह हाफ़िज़।